So in the previous topic, previous video, we studied about the motor principle, which is a very significant principle of magnetic effect of electric current. And it states that whenever a current carrying conductor is placed in a magnetic field, it experiences a mechanical force. Today, we are going to study about electromagnetic induction. So this is exactly opposite of the motor principle. This particular phenomena of electromagnetic induction is exactly opposite of motor principle. How? So we need to understand what electromagnetic induction means. So please recollect that in the previous topic we stated, I'm repeating myself all over again, we stated that whenever you place a current carrying conductor in a magnetic field, it experiences a mechanical force. Here, what you are going to do is the opposite. That is, you are going to give motion to a conductor in a magnetic field. You are going to give motion, means you are supplying mechanical energy. When you supply mechanical energy, when you give motion to a conductor in a magnetic field, an EMF is induced in the conductor. Now, what is EMF? EMF is electromotive force. EMF means electromotive force, which basically means voltage or potential difference. So I'm repeating myself all over again. Whenever you supply mechanical energy, whenever you supply mechanical energy to a conductor within a magnetic field, whenever you supply mechanical energy to a conductor which is inside a magnetic field, an EMF is induced inside the conductor. And what is EMF? EMF is electromotive force or voltage or potential difference. So basically, the input is mechanical energy and the output is potential difference. समझ में आया? मैकेनिकल एनर्जी तुम इनपुट कर रहे हो, तुम दे रहे हो, एंड यू आर गेटिंग एज आउटकम, यू आर गेटिंग पोटेंशियल डिफरेंस, एंड ड्यू टू पोटेंशियल डिफरेंस करंट विल फ्लो इन दैट कंडक्टर. मतलब तुम करंट जनरेट कर रहे हो. सो जो पहले वाला प्रिंसिपल था, आई वुड लाइक टू जस्ट यू नो समराइज दैट पर्टिकुलर मोटर प्रिंसिपल ऑल ओवर अगेन. सो वॉट डिड यू डू? यू पास्ड you passed electric current, you supplied electrical energy. तुमने supply किया किसको? Conductor को. और वो conductor को तुमने कहां पे रखा? You kept it within a magnetic field. And due to this current carrying conductor placed within a magnetic field, it experienced a mechanical force, and due to mechanical force it started moving, and we got as an output, we got mechanical energy. ये पूरा जो principle है, that is basically what this whole thing which we are talking about here is, what it is, motor principle. Motor principle. ठीक है, we supplied electrical energy and we got mechanical energy. That's what we studied last time, and then we studied how motor works, how a simple DC motor works. Today, in today's topic, we are supplying mechanical energy and we are getting electrical energy in terms of potential difference. So it is exactly opposite.
मैकेनिकल एनर्जी सप्लाई करो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलेगी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी सप्लाई करो, मैकेनिकल एनर्जी मिलेगी। तो ऊपर वाला मोटर प्रिंसिपल था जो आज हम पढ़ने वाले हैं। द टॉपिक विच वी आर गोइंग टू स्टडी टूडे इज बेसिकली इट्स नोन एज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, और इन सिंपल लेमेंस टर्म इट इज नोन एज जनरेटर प्रिंसिपल, जनरेटर प्रिंसिपल। सो टूडेज टॉपिक इज बेसिकली जनरेटर प्रिंसिपल, जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट होती है, यही तो तरीका है। दिस इज द मेथड दैट यू सप्लाई इलेक्ट्रिकल सॉरी मैकेनिकल एनर्जी टू अ कंडक्टर एंड दिस मूविंग कंडक्टर इज प्लेस्ड इन अ मैग्नेटिक फील्ड इन विच इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स और EMF इज जनरेटेड विच इज बेसिकली वोल्टेज और पोटेंशियल डिफरेंस विच एक्ट्स एज अ सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी। ठीक है, सो इसके ये जनरेटर प्रिंसिपल के पीछे जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन था दैट वॉज फ्रॉम माइकल फैराडे, ग्रेट साइंटिस्ट माइकल फैराडे। सो आज का जो पूरा फोकस रहेगा वो माइकल फैराडे के ऊपर रहेगा। सो जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, जिसने भी आज ये वीडियो देखा, प्लीज माइकल फैराडे के ऊपर कुछ फैक्ट्स, कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स ग्रुप में शेयर करो। ठीक है, सिंगल लाइन फ्रॉम एवरीबडी, लिटिल कंट्रीब्यूशन फ्रॉम एवरीवन, लाइक लास्ट टाइम किया था। बट लास्ट टाइम बहुत लोगों ने कंट्रीब्यूशन नहीं भी दिया, कुछ लोग वीडियो सुन के भूल जाते हैं फॉर्मैलिटी, तो ये फॉर्मैलिटी मत करो यार। आई एम लुकिंग फॉरवर्ड फॉर लिटिल कंट्रीब्यूशन फ्रॉम एवरीवन सो दैट आई कैन नो दैट एवरीबडी इज टेकिंग इंटरेस्ट, बिकॉज दिस इज सच अ ब्यूटिफुल चैप्टर जिसमें हम लोग एक्चुअली बात कर सकते हैं चीजों के ऊपर, वी कैन टॉक अबाउट थिंग्स, राइट। मैथ्स में इतना मौका नहीं मिलता है, केमिस्ट्री में भी वी गेट अ लिटिल चांस, बट फिजिक्स इज बेसिकली वेयर यू कैन एक्चुअली डिस्कस एंड यू कैन थिंक एंड यू कैन विजुअलाइज एंड यू कैन अप्लाई लॉजिक, राइट। सो देर इज अ टॉपिक आई एम गिविंग यू टूडे दैट इज माइकल फैराडे, आई वॉन्ट टू नो मोर अबाउट हिम। ठीक है, सो वॉट ही डिड, ही did a very important discovery of inducing current with the help of magnetic force and mechanical force. So Faraday produced electricity from magnetism, a phenomena known as electromagnetic induction. So how can electric current be produced by magnetic force? So there is this one small activity in front of you. So do you see a solenoid in figure number A? So there is a solenoid which is connected to a circuit in which there is a galvanometer. Now the pointer of galvanometer, as you can see here, it is in middle. Galvanometer ka pointer hamesha middle mein hota hai. Theek hai? Now what is happening? There is a magnet, a bar magnet, which is kept stationary adjacent to the solenoid coil. Now, as soon as you move this bar magnet towards the solenoid, as soon as there is a relative motion between the bar magnet and the solenoid coil, a current starts flowing in the circuit, of course through the solenoid a current starts flowing, and when the current starts flowing there is a deflection in the needle of the galvanometer. It shows the direction in which the current has started flowing, right? So we can understand electromagnetic induction as this. Whenever there is a relative motion between magnetic field, what is this? This magnet has magnetic field. Magnetic field. And what is this? This is a conductor. What is happening between these two? There is a relative motion. What do you mean by relative motion? So relative motion means that you keep the coil stationary and move the magnet around it, or you keep the magnet stationary and move the coil around it. Kuch bhi chalega, dono chalega. Theek hai? Wo dono ko, dono mein se ek ko stationary rakke kisi dusre ko move karna hai. So that means there is a relative motion among these two. So whenever there is a relative motion between
magnetic field and the conductor, a current is induced in the conductor. A current is induced in the conductor. And that induction of current, induced ka matlab kya hai? Ye induction, induced, ye jo word hai. Induced ka normal meaning tum bol sakte ho, produced. करंट अंदर प्रोड्यूस होता है, इंड्यूस होता है, ठीक है. सो रिलेटिव मोशन इज नेसेसरी. नाउ अगेन, रिलेटिव मोशन का मतलब क्या है? मैकेनिकल एनर्जी. सो वी प्रोवाइडेड मैकेनिकल एनर्जी टू अ कंडक्टर और अ मैग्नेट, एंड देर वॉज अ रिलेटिव मोशन बिटवीन द कंडक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड, एंड ईएमएफ वॉज जनरेटेड और करंट वॉज इंड्यूस्ड, राइट? दैट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन. Now, if you see in the C, figure number C, you will see that if the magnet is moved in the opposite direction, देखो पहले magnet को towards the coil लेके आ रहे थे. Current का direction देखो कैसा है coil में. Conductor में current का direction anti-clockwise. अब we are moving the magnet away from the coil. Then too there is a relative motion. ऐसा नहीं है कि अवे फ्रॉम द कॉइल अगर मूव किया तो रिलेटिव मोशन नहीं होगा. तभी भी रिलेटिव मोशन होगा, ठीक है. सो वेन एवर द कॉइल इज द मैग्नेट एंड द कॉइल आर मूव्ड रिलेटिव टू ईच अदर, डज नॉट मैटर टूवर्ड्स द मैग्नेट इज मूव्ड टूवर्ड्स द कॉइल और अवे फ्रॉम द कॉइल, और कॉइल इज मूव्ड टूवर्ड्स द मैग्नेट और अवे फ्रॉम द मैग्नेट. एनी रिलेटिव मोशन इज एक्सेप्टेड. बट इन दिस केस, सिंस द डायरेक्शन ऑफ रिलेटिव मोशन हैज रिवर्स्ड, now the magnet is moved away from the coil, the direction of current within the circuit has reversed. Now galvanometer is pointing in the opposite direction, that means the direction of current has reversed in the circuit. Now the current is flowing in clockwise direction, as you can see in this figure, correct? So relative motion is absolutely necessary, and the direction of relative motion determines the direction of induced current which is flowing in the coil or circuit. So what is the reason for induced current? Now we must understand, ye kyun ho raha hai aisa. Physics mein bahut hi valid question hota hai, why, kyun hota hai, samajhna usko. Chemistry mein why itna popular nahi hai, kabhi kabhi aata hai why, lekin physics mein why har jagah hai. Reason do kyun hota hai aisa, samjho usko, theek hai. Logic iske piche ka strong hona chahiye. Chemistry mein, since it's more related to information, सो लॉजिक इतना पावरफुल वहां पे रोल प्ले नहीं करता है. मैं नहीं बोलता हूँ कि केमिस्ट्री इलॉजिकल है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ. मैं बोल रहा हूँ कि वहां पे इंफॉर्मेशन ज्यादा है, तो तुम्हें याद रखनी है चीजें, इंफॉर्मेशन, बिकॉज इट्स अ स्टडी ऑफ मैटर एंड दिस इज द स्टडी ऑफ फिनोमिना विच इन विच मैटर इज इन्वॉल्व, ठीक है. तो फिनोमिना ऐसा क्यों हो रहा है, ये क्वेश्चन हमेशा वैलिड रहेगा, राइट? सो what is the reason for induced current? So it is observed that whenever there is change in the magnetic, in the number of magnetic field lines associated with a coil or passing through a coil, an induced EMF is produced and an induced current flows in the coil. देखो EMF word use किया है वो लोगों ने. तो क्या हो रहा है यहाँ पे देखो. ये बोल रहे हैं कि वेन एवर देर इज अ चेंज इन नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स. सो बेसिकली नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स एसोसिएटेड विद द कॉइल चेंज होता रहता है और उसकी वजह से ईएमएफ प्रोड्यूस होता है. नाउ लेट मी शो यू विद द हेल्प ऑफ मे बी अ वीडियो और एनिमेशन वेयर देन दैट हाउ दिस नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंजेस विद द हेल्प ऑफ रिलेटिव मोशन between the coil and the magnet, ठीक है. And वो core reason है EMF के induction का within the coil. So let's see with the help of a video or animation. Okay, so there is this animation in front of you, and as you can see that the magnet is moved towards the coil, and as the magnet moves towards the coil, more and more number of magnetic field line passes or interacts with the coil. So what is happening is there is a change in number of magnetic field lines associated with the coil.
as you can see here, only one magnetic field line is associated. One line is blue. Now three lines are blue. Now five lines are blue. Now three. Now one. So what is happening? Then this is just for an example. 1, 3, 5. Just an example. Okay. There are you can say millions of infinite magnetic field lines. Emerging from the north pole of a magnet. Now these magnetic field lines, when they link or associate with a particular coil, and when this magnet or coil is moved relative to one another, what happens is the number of magnetic field lines keeps on changing. The number of magnetic field lines associated or linked with the coil keeps on changing. And as you can see, there are these small round dots. Those are basically charges. So these charges moves for only when the number of magnetic field lines are changing with respect to the coil. Otherwise, the charges will not be in motion. And you can see if the direction of motion is reversed, the direction of movement of charges also gets reversed. So this is, I think, quite, you can say, decent animation which in which we can see that how the number of magnetic field lines changes associated with the coil changes, and how is it responsible for the induction of current or EMF within the coil, right? So this part is absolutely clear now. What is the reason behind the electromagnetic induction? Okay. So let's list a few more things over here. We are studying theoretical topics, so we need to understand the textbook terminology also with the concept. So let's study what is happening. So in the above case, the number of magnetic field lines of force through the coil increases, and if you take it away, it decreases. So when the bar magnet is moved away from the coil, again the needle of the galvanometer shows deflection, but in the opposite direction. Again, the number of magnetic field lines of force through the coil changes. In the above case, the number of magnetic field lines of force decreases. It is important to note that it is not necessary to move the magnet and keep the coil stationary. In fact, you can create the same effect by bringing the coil near the magnet and keeping the magnet stationary. So, tum dono kar sakte ho. या तो मैग्नेट को स्टेशनरी रख के कॉइल को मूव करो, या तो कॉइल को स्टेशनरी रख के मैग्नेट को मूव करो. व्हाट विल हैपन इज द आउटकम विल बी दैट द मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एसोसिएटेड विद द कॉइल विल चेंज, एंड सो लॉन्ग दैट देर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एसोसिएटेड विद द कॉइल, देर विल बी एन इंड्यूस्ड ईएमएफ विद इन द कॉइल. सो टेकिंग द कॉइल अवे फ्रॉम द मैग्नेट, कीपिंग द मैग्नेट स्टेशनरी विल ऑल्सो गिव यू द सेम इफेक्ट. Bringing the south pole near the coil or taking the south pole away from the coil, the above activities will bring a change in number of magnetic field lines of forces passing through the coil, and thus can produce induced EMF and induced current, right? So basically you keep the north pole facing the coil or south pole facing the coil, or move the coil with respect to magnet, or move the magnet with respect to coil. So long there is a motion, there will be induced EMF. Relative motion is necessary. Okay, relative motion hai, to induced EMF bhi hoga, because there will be a change in magnetic field lines associated with the coil. Right? Okay. Yahan pe kya ho raha hai? This is very interesting. Do coils hai, primary or secondary. Dono ko ek hi पेपर रोल के ऊपर वाइंड किए, एक कॉइल को, प्राइमरी कॉइल को बैटरी के साथ और की के साथ कनेक्ट किया है, और दूसरे कॉइल को सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर के साथ कनेक्ट किया. जब की के को क्लोज करते हैं तो करंट स्टार्ट्स बिल्डिंग अप इन कॉइल वन. एज द करंट इंक्रीजेस इन मैग्नीट्यूड, द मैग्नेटिक फील्ड क्रिएटेड बाय दिस करंट ऑल्सो इंक्रीजेस विद द इंक्रीज इन नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स ऑफ फोर्स एसोसिएटेड विद द सेकेंडरी कॉइल. हम लोग क्या करते हैं, की ये जो की है के, उसको हम लोग प्रेस करते हैं. जैसे इसको प्रेस करते हैं तो करंट यहाँ पे कॉइल वन में धीरे धीरे बढ़ने लगता है. एज द कॉइल
the amount of current in the coil increases, the number of there is a magnetic field associated with coil 1. हमें पता है कि सोलेनोइड कैसे काम करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट कैसे काम करता है. अगर तुम ये कॉइल में से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करवाओगे तो इसके अराउंड क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड होगा, ठीक है. और ये मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, धीरे धीरे इंक्रीज होने लगेगा. अगर ये मैग्नेटिक फील्ड धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है तो ये इससे भी एसोसिएट करेगा कॉइल टू से, ठीक है. तो क्या होगा कि धीरे धीरे जो मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज हो रहा है तो नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एसोसिएटेड विद द सेकेंडरी कॉइल भी इंक्रीज हो रहा है. एंड बिकॉज देर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स और मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स एसोसिएटेड विद द सेकेंडरी कॉइल, अ करंट स्टार्ट्स इंड्यूसिंग इन द सेकेंडरी कॉइल एंड दिस करंट इज विजिबल एज अ डिफ्लेक्शन ऑन दिस गैल्वेनोमीटर, राइट. सो दिस ऑल्सो प्रूव्स दैट वेन एवर देर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स एसोसिएटेड विद अ कॉइल, अ करंट विल बी इंड्यूस्ड इन दैट कॉइल, ठीक है. अभी आगे इसमें पढ़ लेते हैं तो आगे कुछ नया होगा, हमें पता चल जाएगा. दीज मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स ऑल्सो क्रॉस फ्रॉम कॉइल टू, देयरफॉर अ मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स पासिंग थ्रू कॉइल टू इंक्रीजेस क्रिएटिंग इंड्यूस्ड करंट इन कॉइल टू विच कैन बी ऑब्जर्व बाई नोटिसिंग द डिफ्लेक्शन इन गैल्वेनोमीटर. द नीडल ऑफ गैल्वेनोमीटर ओनली डिफ्लेक्ट्स फॉर अ फ्रैक्शन ऑफ अ सेकेंड एंड देन अगेन कम्स टू जीरो. दिस इज बिकॉज द टाइम फॉर द करंट इन कॉइल वन to attain a constant value only is only a fraction of a second. What do you expect when the key K is opened? जब key K को open कर देंगे तो क्या होगा कि current धीरे धीरे कम हो जाएगा, एक fraction of a second लगेगी लेकिन धीरे धीरे current zero हो जाएगा. तो magnetic flux associated with coil 2 will also become less and less, so it will change, so there will be again a deflection. Again the magnetic field lines through the coil 1 changes or decreases creating an induced EMF in coil 2 in the opposite direction, ठीक है. तो यहाँ पे एक misconcept है कि more the number of magnetic field lines through the coil, more is the induced EMF and induced current in the coil. ये बहुत बड़ी गलती है मानना कि जितना ज्यादा magnetic field line pass करेगा coil के through, उतना ज्यादा current उसमें induced होगा. ऐसा नहीं है. Induced EMF और induced current मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के कॉन्सेंट्रेशन पे या अमाउंट पे डिपेंड नहीं करते. मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कितना चेंज हो रहा है, हाउ मच मैग्नेटिक फील्ड इज चेंजिंग विच इज एसोसिएटेड विद अ कॉइल, उस पे डिपेंड करता है. तो इवन द मैग्नेटिक फील्ड इज डिक्रीजिंग विच इज एसोसिएटेड विद अ कॉइल कैन इंड्यूस ईएमएफ. इवन इफ द मैग्नेटिक फील्ड एसोसिएटेड विद अ कॉइल इंक्रीजेस, इट विल इंड्यूस एन ईएमएफ. सो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स एसोसिएटेड विद अ कॉइल इंड्यूसेस एन ईएमएफ, नॉट मोर or less magnetic field lines associated with coil, okay. So remember that there should be a change in magnetic flux associated with the coil. So Faraday ne ek do law, do statement diye the, usko Faraday's laws of electromagnetic induction bolte hain, theek hai. Ye laws kya hai, isko tumhe yaad rakhna hai. A change in number of magnetic field lines or magnetic flux through a loop produces an induced EMF in and induced current in the loop. क्या produce करता है induced current? A change in magnetic field lines. Change बहुत जरूरी है, ठीक है. ऐसा नहीं है कि magnet को coil के नजदीक रख दूं तो सबसे ज्यादा magnetic field line associated होगा coil के साथ और magnetic और induced current उसमें produce होगा. ऐसा नहीं होगा क्योंकि तुमने सिर्फ रख दिया है magnet को या coil को एक दूसरे के पास, उसको move करवाना है, चेंज करना है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एसोसिएटेड विद ईच, देन ओनली इंड्यूस्ड करंट विल हैपन. एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस इंड्यूस्ड ईएमएफ डिपेंड्स ऑन द चेंज इन द नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थ्रू द लूप विद रिस्पेक्ट टू टाइम. मतलब जितना फटाफट तुम मूव करोगे, जितना फास्ट, जितना स्पीड में मूव करोगे, किसको, मैग्नेट को विथ रिस्पेक्ट टू कॉइल या कॉइल को विथ रिस्पेक्ट टू मैग्नेट, उतना ज्यादा इंड्यूस्ड करंट प्रोड्यूस होगा, उतना ज्यादा इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होगा कॉइल में, ठीक है. मतलब स्पीड ऑफ मोशन पे डिपेंड करता है, स्पीड ऑफ मोशन पे डिपेंड करता है क्या, इंड्यूस्ड ईएमएफ, ठीक है. तो चेंज इज नेसेसरी एंड द चेंज शुड बी क्विक, देन मोर ईएमएफ विल बी इंड्यूस्ड. नाउ वी ऑल्सो हैव टू स्टडी द डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट, और ये डायरेक्शन हमें समझ में आता है फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से. अब ये समझो कि तुमने जब मोटर प्रिंसिपल पढ़ा था
ठीक है, हमने दो प्रिंसिपल पढ़े हुए, वी हैव स्टडीड टू प्रिंसिपल टिल नाउ. वन वॉज मोटर प्रिंसिपल इन द लास्ट क्लास, एंड द वन इज द वन विच हैव स्टडीड टूडे इज जनरेटर प्रिंसिपल. ठीक है, मोटर प्रिंसिपल क्या बोलता है? सो मोटर प्रिंसिपल इज बेसिकली फोर्स एक्सपीरियंस्ड बाय अ करंट कैरिंग कंडक्टर प्लेस्ड इन a magnetic field. This is motor principle. Force experienced. ये main बात है motor principle में. Mechanical force is the outcome. Generator principle क्या है? Induced EMF in a moving conductor with respect to a magnetic field or vice versa. Vice versa क्यों? क्योंकि मैंने लिखा है कि induced EMF, generator principle induced EMF की बात करता है, in a moving conductor with respect to magnetic field or in a moving in a stationary conductor with respect to a moving magnetic field. इसलिए vice versa, या तो कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड के रिस्पेक्ट से मूव करो या तो मैग्नेटिक फील्ड को कंडक्टर के रिस्पेक्ट से रिलेटिव से मूव करो, तो भी इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा ही. सो बेसिकली ये दोनों प्रिंसिपल जो हम पढ़ रहे हैं ये एक दूसरे के ऑपोजिट है. मोटर प्रिंसिपल में हमें फोर्स मिलता है आउटकम में, जनरेटर प्रिंसिपल में हमें इंड्यूस्ड ईएमएफ मिलता है, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है आउटकम में. ठीक है, तो मोटर प्रिंसिपल में जो हमें फोर्स मिलता है, जो फोर्स आउटकम है, वो फोर्स का डायरेक्शन हमें कैसे पता चलेगा? बिकॉज फोर्स तो वेक्टर क्वांटिटी है और वो वेक्टर क्वांटिटी का डायरेक्शन होना चाहिए. ठीक है, तो डायरेक्शन ऑफ फोर्स कैसे हमें मिलता है? इज गिवन बाय फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल. याद होगा ना फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल. एंड इन जनरेटर प्रिंसिपल द इंड्यूस्ड ईएमएफ, द डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ. अब तुम बोलोगे करंट तो सर स्केलर क्वांटिटी है, उसका डायरेक्शन कैसे हो सकता है? देखो करंट स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन करंट इन अ सर्किट हैज अ डायरेक्शन. ऑल्दो इट इज स्टिल स्केलर, बट सर्किट में, बिकॉज सर्किट लीनियर होती है, तो लीनियर पाथ पे करंट की डायरेक्शन वैलिड है, होती है. ठीक है, हम उस डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, डायरेक्शन ऑफ करंट फ्लोइंग इन द सर्किट. सो डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट इज गिवन बाय फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल. ये मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे. अभी तक हमने फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल पढ़ा था, अब पढ़ने वाले फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल, जो जनरेटर प्रिंसिपल से एसोसिएटेड है. ठीक है, तो ये दो प्रिंसिपल हमने पढ़े हैं, मोटर प्रिंसिपल एंड जनरेटर प्रिंसिपल. देयर शुड नॉट बी एनी कंफ्यूजन रिगार्डिंग दीज टू. हमारा आज का टॉपिक जनरेशन प्रिंसिपल है, और जनरेशन प्रिंसिपल में इंड्यूस्ड करंट जनरेट हो रहा है और उसकी डायरेक्शन पता लगाने के लिए हम फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल यूज करेंगे. तो क्या है फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल? फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल स्टेट्स, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल स्टेट्स दैट इफ यू होल्ड द फोर फिंगर, द थंब एंड द सेंटर फिंगर ऑफ योर राइट हैंड such that they are mutually perpendicular to each other, such that
they are mutually perpendicular to each other. Then the direction of motion, then if the direction of motion is given by the thumb, the direction of magnetic field is given by the forefinger, then the direction of induced current will be signified with the help of your center finger. ठीक है, अगर थंब मैकेनिकल फोर्स की या मोशन की डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, अगर फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, देन द डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट विल बी गिवन बाय द सेंट्रल फिंगर. ठीक है, बट ये सब किससे करना है? राइट हैंड से करना है, लेफ्ट हैंड मत यूज करना. दैट इज फॉर मोटर प्रिंसिपल. लेफ्ट हैंड इज फॉर मोटर प्रिंसिपल एंड राइट हैंड इज फॉर जनरेटर प्रिंसिपल. इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन पता लगाने के लिए लेफ्ट हैंड जो है दैट इज फॉर आइडेंटिफाइंग द डायरेक्शन ऑफ मैकेनिकल फोर्स एक्सपीरियंस बाय अ करंट कैरिंग कंडक्टर प्लेस्ड इन अ मैग्नेटिक फील्ड. ठीक है, तो ये दोनों राइट और लेफ्ट एक दूसरे से ऑपोजिट है. जैसे ही वैसे ही के जैसे तुम्हारा मोटर प्रिंसिपल और जनरेटर प्रिंसिपल एक दूसरे से ऑपोजिट है. ठीक है, नाउ यू अंडरस्टैंड वी आर टॉकिंग अबाउट राइट हैंड रूल राइट नाउ. वी टॉक्ड अबाउट लेफ्ट हैंड रूल, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल इन मोटर प्रिंसिपल. टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट जनरेटर प्रिंसिपल एंड फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल. करेक्ट, लेट्स गो अहेड. सो स्ट्रेच द थंब, फोरफिंगर एंड द सेंट्रल फिंगर ऑफ योर राइट हैंड सो दैट दीज आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर. First, orient your hand such that the forefinger points towards the direction of magnetic field. Then rotate your hand such that the forefinger remains pointing towards the magnetic field, but the thumb points in the direction of motion of the conductor. And then you will find that the central finger gives the direction of induced current. ठीक है, caution बहुत ही वो लोग ने important यहाँ पे बताई है. Do not use Fleming's left-hand rule in finding the direction of induced current. It has been observed that a common mistake student make is to use Fleming's left-hand rule when Fleming's right-hand rule has to be applied. ठीक है, तो इसलिए मैंने तुम्हें पहले ही उन्होंने बताया, उससे पहले ही मैंने तुम्हें ये difference बता दिए हैं. ठीक है, हम अभी generator principle कर रहे हैं तो we are using Fleming's right-hand rule. Motor principle जब कर रहे थे We applied Fleming's left-hand rule. Do not mix them. ठीक है, ये बहुत ही important मैंने तुम्हें instruction दिया है, इसको याद रखना, please. So here they have described the comparison between Fleming's left-hand rule and Fleming's right-hand rule. Fleming's left-hand rule is used to find direction of force when a charge is moving in a magnetic field or current-carrying conductor is kept in a magnetic field. But Fleming's right-hand rule is used to find the direction of induced current when magnetic lines of force through a closed loop is changing. Closed loop, okay? Closed loop, if you imagine, it looks like this. This is a closed loop. So magnetic field lines through a closed loop when change current is induced in the closed loop and the direction of current is given by Fleming's right hand rule. Okay, so that is basically what we have studied. Now, you know, we can find the direction of induced current in the closed loop. And the law which they have not mentioned over here, but let me mention the law over here. It is known as Lenz law. Lenz law. So a scientist named Lenz gave this law, which gave us the direction of induced current. So the direction of induced current is such that, remember, the direction of induced current is such that it opposes the change in the number of magnetic field lines associated with it. So how can we understand this better? Let's take it over here. Now suppose we have a closed loop, okay, and
I'm sorry, the shape of that closed loop is absolutely appalling. Okay. And we have a magnet. This is the North Pole and this is the South Pole. And you know, there are magnetic field lines associated with this particular coil. And there is a change in magnetic field lines associated with this particular coil when the magnet is moved towards and away from this coil. So what will happen? Now, if there is a galvanometer attached with this coil and the magnet is moved, what happens? So, do you remember clock face rule? Clock face rule. What did clock face rule tells us? So, if this is a particular coil and this face of the coil will behave as a south pole when the direction of current flowing in this particular coil is in clockwise direction. Clockwise current in the face of the coil signifies south pole of the coil. And if we have a coil in which the current is flowing in anti-clockwise direction, if we look at the face of the coil in which current is flowing in anti-clockwise direction, then that face anti-clockwise current, then that face of the coil will behave as a north pole. The current is flowing in anti-clockwise direction and this face will behave as a north pole. So this is clock face rule. Now we have a face in front of us. This is the face of the coil in front of us. If you look from here, you will look behind the coil, but if you look from here, you will look at the front side of the coil. So in this front side of the coil, the direction of induced current will be such there will be opposition to the motion of this magnet towards the coil. So if you move this north end of the magnet towards the coil, current will be induced in the coil, but the current will be induced in anti-clockwise direction, so that this end of the coil or this face of the coil will behave as a north pole. मतलब ये north pole को तुम इस coil की तरफ ला रहे हो और ये जो coil का face है वो भी north pole की तरह behave कर रहा है. तो क्या ये जो face है coil का इस magnet को अपनी तरफ easily आने देगा? नहीं आने देगा. So what will it do? This end of the coil will repel this magnet. So you have to overcome this force of repulsion and come towards the coil. तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यहाँ पे ये लोग ने लेंज लॉ तो नहीं बोला है, but ऐसा ही एक स्टेटमेंट दिया है. The direction of induced current is such that it opposes the change in the number of magnetic field lines. That means it opposes the motion of the magnet towards the coil, towards the loop. मतलब तुम अगर direction of motion पता लगाना चाहते हो, तो एक बात समझ लो कि अगर तुम नॉर्थ पोल को कॉइल के तरफ लाओगे तो यहाँ पे एक ऐसा पोल क्रिएट होगा जो ये नॉर्थ पोल को रिपेल करेगा, और नॉर्थ पोल को कौन सा पोल रिपेल करता है? नॉर्थ पोल. मतलब यहाँ पे ये जो कॉइल का फेस है वो नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करेगा. मतलब इस कॉइल के फेस में डायरेक्शन ऑफ करंट क्या होगा? एंटी क्लॉकवाइज. अब जस्ट इमेजिन कि तुम ये जो मैग्नेट है उसको तुम ऑपोजिट डायरेक्शन में अवे फ्रॉम द कॉइल लेके जा रहे हो, फिर भी देर विल बी अ चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एसोसिएटेड विद द कॉइल. देर विल बी अ चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एसोसिएटेड विद द कॉइल. एंड अब क्या होगा पता है? यहाँ पे करंट की डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगी. नाउ द करंट विल नो मोर बी फ्लोइंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. नाउ द करंट विल बी फ्लोइंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन. And we know that whenever the current flows in clockwise direction, the face of the coil, which is in front of the magnet, will behave as a south pole. अब magnet दूर जाने की कोशिश कर रहा है,
लेकिन ये जो फेस ऑफ द कॉइल है उस मैग्नेट के मोशन को अपोज कर रहा है, वो उसको अपनी तरफ खींच रहा है, तो हमें वो जो अट्रैक्शन है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, उसको ओवरकम करके मैग्नेट को दूर लेके जाना पड़ेगा। मतलब हम हमेशा जब मैग्नेट को नजदीक लेके आते हैं, नॉर्थ पोल मैग्नेट, नॉर्थ पोल ऑफ द मैग्नेट को कॉइल के तरफ लेके आते हैं, तो ये मैग्नेट का ये जो कॉइल है उसका फेस नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करता है, उसको रिपेल करता है, पास नहीं आने देता है। और जब ये मैग्नेट दूर जाने की कोशिश करता है, जब नॉर्थ पोल ऑफ द मैग्नेट इज ट्राइंग टू मूव अवे फ्रॉम द कॉइल, द कॉइल बिहेव्स, द फेस ऑफ द कॉइल बिहेव्स एज अ साउथ पोल एंड द करंट इज फ्लोइंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, सो दैट द कॉइल डज नॉट अलाउ द मैग्नेट टू मूव अवे फ्रॉम इटसेल्फ, एंड वी हैव टू एक्सर्ट फोर्स, वी हैव टू डू वर्क इन मूविंग अवे फ्रॉम द मैग्नेट। अच्छा, तुम कोई भी पॉइंट पे अगर मोशन को स्टॉप कर दोगे तो इंड्यूस्ड ईएमएफ भी स्टॉप हो जाएगा, तो ये जो फेस है कॉइल का वो मैग्नेट की तरह बिहेव नहीं करेगा। मतलब मोशन होना जरूरी है, और मोशन जब भी होगा देर विल बी अ रिलेटिव ऑपोजिशन फ्रॉम द इंड्यूस्ड करंट साइड, फ्रॉम द कॉइल साइड। ठीक है, सो ये है तुम्हारा लेंज लॉ, विच स्टेट्स दैट, मैं लेंज लॉ यहाँ पे लिखने की कोशिश करता हूँ जितना मुझे याद है, जितना मुझे टेक्निकली याद है उतना मैं लिखने की कोशिश करता हूँ। तो लेंज लॉ क्या बताता है, फिर से बताता हूँ मैं। देखो, क्लॉक फेस रूल हमने कब पढ़ा था? क्लॉक फेस रूल हमने जब सोलेनोइड पढ़ा था उसके साथ पढ़ा था। और क्लॉक फेस रूल हमें क्या बताता है? क्लॉक फेस रूल हमें बताता है कि कोई भी कॉइल में जब करंट फ्लो करता है तो वो कॉइल का फेस मैग्नेट के किस पोल की तरह बिहेव करता है। मतलब जब कॉइल के फेस पे, जो कॉइल का फेस तुम्हारे सामने, अगर उसमें क्लॉकवाइज करंट फ्लो कर रहा है, तो वो जो कॉइल का फेस है वो साउथ पोल की तरह बिहेव करेगा। और अगर कॉइल के फेस में एंटी क्लॉकवाइज करंट फ्लो कर रहा है, तो वो जो फेस है कॉइल का वो नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करेगा। ये हमने पढ़ा था फर्स्ट पार्ट में, सोलेनॉइड जब पढ़ा था तब। लेकिन इसका डायरेक्ट जो एप्लीकेशन है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में हम लोग इंड्यूस्ड करंट की जो डायरेक्शन है वो पता लगाने के लिए एक नया लॉ यूज करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं लेंज लॉ। लेंज लॉ। सो व्हाट डज दिस लेंज लॉ स्टेट? इट स्टेट्स दैट द डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट इन अ कॉइल is such that the direction of induced current in the coil is such that it always opposes the very cause। अब मैं देखो इसको बहुत इंटरेस्टिंग बना सकता हूँ, एनिमेशन दिखा के, ये दिखा के, वो दिखा के, वो सारे वीडियोस मैं तुम्हें दूंगा, लेकिन थियोरेटिकली इसको समझना बहुत जरूरी है। विजुअलाइजेशन करके मैंने तुम्हें सीधा एनिमेशन दिखा दिया तो तुम्हारे माइंड में पिक्चर बिल्कुल साफ हो जाएगा, लेकिन अगर उससे पहले तुम विजुअलाइज करके रखोगे अपने दिमाग में और फिर एनिमेशन देखोगे, तो वो जो क्लियर पिक्चर है वो और स्ट्रेंथन हो जाएगा। फिर तुम वो पिक्चर खुद से क्रिएट कर सकते हो कि लेंज लॉ क्या बोलना चाहता है। ठीक है, इसलिए मैं डायरेक्ट एनिमेशन नहीं दिखा रहा हूं, मैं पहले थियोरेटिकली डायग्राम ऐसे ड्रॉ करके समझाना चाहता हूँ, ताकि तुम फ्यूचर में खुद को डायग्राम ड्रॉ करके समझा सको या किसी और को, अपने फ्रेंड को समझा सको। राइट, तो इसका मतलब है कि तुम्हारे माइंड में कॉन्सेप्ट एब्सोल्युटली क्लियर हो जाएगा। तो डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट इन द कॉइल इज सच दैट इट ऑलवेज ऑपोजिस द वेरी कॉज विच प्रोड्यूसेस इट। अब इसको थोड़ा सा समझते हैं। तो लेंज लॉ में क्या बताता है? डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट। डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट किस डायरेक्शन में होता है? वो इस डायरेक्शन में होता है, सच दैट इट ऑलवेज ऑपोजिस, वो हमेशा अपोज करता है किसको? द वेरी कॉज विच प्रोड्यूसेस इट। अब मुझे बताओ कि ये कॉइल में करंट कौन प्रोड्यूस कर रहा है? ये कॉइल में करंट प्रोड्यूस करने के लिए कौन सी कॉज रिस्पॉन्सिबल है? ये वेरी कॉज है क्या? विच कॉज इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग करंट इन दिस कॉइल? द वेरी कॉज विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग करंट इन दिस कॉइल इज द मोशन, रिलेटिव मोशन, मोशन ऑफ मैग्नेट या मैग्नेटिक फील्ड विथ रिस्पेक्ट टू कॉइल, है ना? ये कॉज क्या है जो मोशन करंट प्रोड्यूस कर रहा है कॉइल में?
रिलेटिव मोशन ऑफ मैग्नेट विथ रिस्पेक्ट टू कॉइल, उसी को अपोज करता है कौन? डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट. डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट इज सच दैट डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट इन द कॉइल इज सच दैट इट ऑलवेज अपोजेस द रिलेटिव मोशन ऑफ मैग्नेट विथ रिस्पेक्ट टू कॉइल, राइट. तो अगर मैं मैग्नेट को, मैग्नेट के नॉर्थ पोल को टूवर्ड्स द कॉइल लेके आता हूं, टूवर्ड्स द कॉइल लेके आता हूं, तो करंट जिस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है वो कौन सा डायरेक्शन हो जाता है? करंट कौन से डायरेक्शन में फ्लो करता है? करंट फ्लो करता है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में. करंट कौन से डायरेक्शन में फ्लो करता है? करंट फ्लो करता है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ये नॉर्थ पोल जब कॉइल के पास आएगा तो उसको रिपल्शन फील होगा, लेकिन हम फिर भी उसको पुश करेंगे रिपल्शन को ओवरकम करके. और ये जो हम एनर्जी डाल रहे हैं ना उसको रिपल्शन को ओवरकम करके कॉइल के तरफ लेके जाने के लिए, वही एनर्जी कन्वर्ट होके इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बनता है, कन्वर्ट होता है. मतलब लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी यहाँ पे फुलफिल हो रहा है, बिकॉज वी आर ओवरकमिंग द ऑपोजिशन विच इज क्रिएटेड बाय दिस कॉइल, विच इज क्रिएटेड बाय इंड्यूस्ड करंट इन द कॉइल. ठीक है, वी आर ओवरकमिंग दैट ऑपोजिशन एंड स्टिल वी आर पुशिंग द मैग्नेट टूवर्ड्स द कॉइल. सो ये जो हम वर्क डन कर रहे हैं दैट बिकम्स द करंट दैट ट्रांसफॉर्म्स इनटू द इलेक्ट्रिकल एनर्जी विद इन द कॉइल. ठीक है, अब जब मैं इस मैग्नेट को दूर लेके जाने की कोशिश करूंगा तो नॉर्थ पोल दूर जाएगा, नॉर्थ पोल को दूर जाने नहीं देगा. क्यों? कौन जाने नहीं देगा? ये जो डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट है वो जाने नहीं देगा. अब अंदर साउथ पोल क्रिएट हो जाएगा, मतलब जो कॉइल में करंट की डायरेक्शन है वो क्लॉकवाइज हो जाएगी. तो ये दूर जाने नहीं देगा उसको, किसको? मैग्नेट को. मतलब रिलेटिव मोशन ऑफ मैग्नेट विथ रिस्पेक्ट टू कॉइल को ऑपोजिशन फेस होगा. अब हमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के ऑपोज में मैग्नेट को दूर लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि हमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को चेंज करना है विच आर एसोसिएटेड विद द कॉइल, तभी तो करंट इंड्यूस होगा. और हम जो वर्क डन कर रहे हैं इन मूविंग द मैग्नेट अगेंस्ट द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, यही एनर्जी जो हम डाल रहे हैं वो कन्वर्ट होगी इलेक्ट्रिकल एनर्जी, राइट. सो ये बेसिकली तुम्हारा लेंज लॉ है विच स्टेट्स दैट डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट. अगर तुम्हें लेंज लॉ मेमोराइज करना है, समझ तो तुम गए हो, कितना मुझे नहीं पता बट समझ तो तुम गए हो, मेमोराइज इतना ही करना है तुम्हें. द डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट इन अ कॉइल इज सच दैट इट ऑलवेज अपोजेस द वेरी कॉज विच प्रोड्यूसेस इट, दैट्स इट. बहुत ही डीप है इसका मीनिंग, लेकिन तुम समझ गए इसको. ठीक है, तो इसके ऊपर कुछ एनिमेशन भी मैं तुम्हें भेजूंगा, कुछ वीडियोस भेजूंगा, तुम देख के और इसको स्ट्रेंथन कर सकते हो. ठीक है, इसको पूरा यहाँ पे एक्सप्लेन किया है वो लोग ने थियोरेटिकली. इफ यू वांट यू कैन पॉज द वीडियो एंड रीड इट, इफ नॉट व्हाटएवर यू हैव लिसन टू मी इज मोर देन एनफ. अगर तुम्हें और पढ़ना है तो तुम्हारी रेफरेंस बुक में इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन है, यू कैन रीड अबाउट दैट. लेट्स गो टू द नेक्स्ट टॉपिक, डायरेक्ट करंट. डायरेक्ट करंट क्या होता है? डायरेक्ट करंट वो करंट होता है जो हमेशा एक ही डायरेक्शन में, इट ऑलवेज फ्लोज इन सेम डायरेक्शन. ठीक है, इफ द करंट फ्लोज ऑलवेज इन द सेम डायरेक्शन द करंट इज कॉल्ड डायरेक्ट करंट. द सोर्स ऑफ डायरेक्ट करंट इज जनरली अ सेल. डायरेक्ट करंट कहां से मिलता है हमें? सेल से, या फिर बैटरी से, या फिर डीसी जनरेटर से. डायरेक्ट करंट के तीन सोर्स पता है? सेल, तुम्हारे घर पे जो सेल्स होते हैं पेंसिल सेल्स जो रिमोट में डालते हो वो डायरेक्ट करंट देते हैं. बैटरी, तुम्हारे मोबाइल की बैटरी डायरेक्ट करंट प्रोड्यूस करती है. या फिर डीसी जनरेटर, वो भी डायरेक्ट करंट प्रोड्यूस करता है. तो डायरेक्ट करंट में करंट की वैल्यू स्टेडी रहती है, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू रहती है, स्टेडी वैल्यू रहती है, और डायरेक्शन भी सेम रहता है हमेशा, वो उसका कन्वेंशनल डायरेक्शन पॉजिटिव टू नेगेटिव है. ये डायरेक्शन, ये है ग्राफ ऑफ डायरेक्ट करंट विथ रिस्पेक्ट टू टाइम. देखो उसकी वैल्यू हमेशा फिक्स्ड है, पॉजिटिव वैल्यू है, डज नॉट चेंज विद टाइम, डायरेक्शन भी चेंज नहीं हो रहा. दूसरा है अल्टरनेटिंग करंट. अगर करंट का डायरेक्शन, इफ द डायरेक्शन ऑफ करंट चेंजेस आफ्टर रेगुलर इंटरवल्स ऑफ टाइम, देन इट इज सेड टू बी अल्टरनेटिंग करंट. करंट की डायरेक्शन और वैल्यू दोनों चेंज होती है अल्टरनेटिंग करंट. तो अल्टरनेटिंग करंट हमें कहां से मिलता है? अल्टरनेटिंग करंट हमें एसी सोर्स से मिलता है.
ठीक है, ऑल्टरनेटिंग करंट का जो ग्राफ है वो ऐसा है, मतलब ऑल्टरनेटिंग करंट जीरो से मैक्सिमम पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ेगा, फिर मैक्सिमम से जीरो हो जाएगा, फिर जीरो से मैक्सिमम ऑपोजिट डायरेक्शन में इंक्रीज होगा, फिर मैक्सिमम से जीरो हो जाएगा, तो ऐसा कंटिन्यूअसली चलता रहेगा। ठीक है, एक साइकिल में दो बार जीरो बनता है, ऑल्टरनेटिंग करंट बिकम जीरो ट्वाइस इन वन साइकिल। ठीक है, अच्छा, ऑल्टरनेटिंग करंट की डायरेक्शन जब नेगेटिव हो जाती है तब उसको हम नेगेटिव डायरेक्शन में दिखाते हैं ऐसे, मतलब अगर पॉजिटिव डायरेक्शन में ऑल्टरनेटिंग करंट फ्लो कर रहा है तो उसको ऐसे दिखाते हैं, और ऑपोजिट डायरेक्शन में ऐसे दिखाते हैं। ठीक है, सो दैट वॉज योर पार्ट फॉर टुडे, और हमने काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स इसमें समझे हैं, सो आई एम नॉट गोइंग टू बर्डन यू विथ मोर इन्फॉर्मेशन। इसी इन्फॉर्मेशन को अगर तुम अच्छे से समझोगे तो तुम्हारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा, फैराडेज लॉस तुम्हें समझ में आ जाएंगे, लेंज लॉ समझ में आएगा। ठीक है, इसलिए इतना पार्ट इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, ना वीडियो में इतना बड़ा बना रहा। ठीक है, सो टुडेज होमवर्क विल बी टू टेक नोट्स, प्रॉपर नोट्स बनाओ। ठीक है, इसको प्रॉपरली समझने की कोशिश करो। नेक्स्ट पार्ट, इन द नेक्स्ट पार्ट वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट जनरेटर प्रिंसिपल। जनरेटर प्रिंसिपल तो पढ़ा हमने, अभी वर्किंग एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ एसी मोटर पढ़ने, एसी जनरेटर पढ़ने वाले हम लोग। ठीक है, कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग ऑफ एसी जनरेटर विल बी आर नेक्स्ट टॉपिक इन द नेक्स्ट वीडियो। राइट, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।